ओके बाकी काम है। ओके कैन यू हियर मी? कैन यू यस हियर सर, मी? यस सर। तो तुम जरा कैमरा ऑन करो। जल्दी कैमरा ऑन। आज क्या कमी आए हैं? 10, दैट मीन्स 9 पार्टिसिपेंट्स ऑनली, 9 स्टूडेंट्स ऑनली। ओके हम दिखाना चाह रहे थे सी एक्स इज सेपरेबल इफ एक्स इज ए कंटिन्यूअस कॉम्पैक्ट मैट्रिक्स स्पेस। सॉरी अब मुझे फिर से करना पड़ेगा, दैट्स नॉट गुड। ओके तुम पढ़ते हो ना ये घर पे, थोड़ा बहुत कुछ ट्राई करते हो? दैट्स गुड। तो हमने क्या किया, हमें पता है अब ये डेल्टा से एक्स, अगर एक्स है कॉम्पैक्ट मैट्रिक्स स्पेस, एक्स अगर है कॉम्पैक्ट मैट्रिक्स स्पेस, देन दिस एग्जिस्ट दिस सर्जेक्शन, कंटिन्यूअस सर्जेक्शन फ्रॉम रो टू एक्स, पुराना थ्योरम, एक्स इज कॉम्पैक्ट मैट्रिक्स स्पेस। तो इसकी मदद से हमने डिफाइन किया साई मैपिंग फ्रॉम ऑल कंटिन्यूअस फंक्शंस ऑन एक्स टू ऑल कंटिन्यूअस फंक्शंस ऑन डेल, दैट इज द कैंटर सेट। तो हमने किया साई ऑफ एफ जो है वो है एफ कंपोजिशन रो, एफ कंपोजिशन रो एंड ऑफ कोर्स क्या बोलते हैं, फंक्शन इज नोन बाय इट्स एक्शन, है ना। सो आई हैव टू चेक, सो बेसिकली अगर मैं लेता हूँ साई ऑफ एफ वन प्लस एफ टू ऑफ एक्स, दैट्स ऑब्वियसली I should take actually because psi f belongs to C delta, let me call it alpha, where alpha belongs to Cantor set. This would be, well, this is straightforward. This would be psi of, because sum ka matlab functions mein hai, jo wahan pe jo vector space operations hai, it would be f1 of alpha plus f2 of alpha, pointwise operations. So that would be psi of f1 of alpha, because psi is linear. नहीं, मैंने कहा मुझे तो प्रूफ करना है साइज लिए, है ना, तो मैंने क्या लिखा, मैंने गलत कर दिया ना, बिकॉज मुझे लेना है साई ऑफ रो। साई ऑफ एफ वन एफ टू वुड बी बेसिकली, थोड़ा लंबा चौड़ा है, कहाँ गया था, इट वुड बी एफ वन प्लस एफ टू ऑफ रो ऑफ अल्फा। अब चूंकि एफ वन डेफिनेशन जो मैंने कहा वेक्टर स्पेस का है, दिस वुड बी एफ वन प्लस रो अल्फा एफ टू प्लस, सो नीडलेस टू से दिस इज एफ वन रो प्लस एफ टू रो कॉम्पोजिशन, ऑफकोर्स एफ टू रो अप्लाइड टू अल्फा, सो विच इज नथिंग बट साई वन एफ साई एफ वन सॉरी साई एफ टू applied to alpha for alpha, so therefore, मतलब linear तो easy वाला है. So now we show that it's an isometry. Now psi is linear, and norm of psi of f would be equal to, using the definition of the norm on C delta. Oh. It means supremum of alpha belonging to my Cantor set mod of f of rho of delta alpha, sorry. So that would be supremum f of rho of alpha, alpha belongs to delta, that would be supremum
x belongs to x, f of x, y, because rho is surjective. So its range would be the whole of x. Of course, rho of alpha, rho is a map from delta to x that is surjective. So that means it covers whole of x. So which is nothing but normal by the definition. That is size and asymmetry. It preserves the norm. So implies that psi is a linear isometry. Once I am done, so Cx can be seen, can be looked upon as a closed subspace because it is compact. Cx is complete, therefore we can look upon it as a closed subspace. Both spaces are complete. So therefore Cx is complete. It can be thought of as a closed subspace of C delta. So we have sort of embedded it inside this. Since it is complete, therefore it must be closed. However, if f belongs to C delta, now if you have a continuous function on Cantor set, now let f cap belonging to C01 be defined as follows. Now you know that Cantor set, jisko humne define kiya tha aise, it is also homeomorphic to C that we obtained from, which is a subset of 0, 1. And where we just continue removing the open thirds on consecutive stages and then taking the what is left, you know, intersection of all those pieces. So I can define, I can look at delta as a subset, as a topological. Topologically, I can think of it as a subset of 0, 1. So agar f hai, a continuous function on this Cantor set, which is a subset of 0, 1, I can extend it continuously to a continuous function on the whole interval. How? Like this, defined as possible. Fk would be equal to f for all x belonging to delta. And f is linear. I mean, linear ka matlab yahan pe hai a straight line segment. Yahan pe linear ka matlab wo nahi. On the closed segments that have been removed in the construction of Cantor set. Open hote hain ki closed hote hain? Closed pe hum, theek hai, bilkul sahi hai. Removed from the construction of Cantor set C. Aise main yahan, mujhe lagta hai yahan kyunki humne usko naam diya tha na C, to better ye hai ki hum yahan pe likhe C hi. Lekin kahenge C is the same as delta hai likhenge. Confusion ho jayega. Already kafi sare C ghum rahe hain. Construction of delta. To kehne ka matlab, then main likhunga. Then norm of F would be the supnorm, would be the same as supnorm of E. Matlab mere kehne ka matlab jo maine ye likha na words mein, usse hamara matlab ye hai. अब हमारे पास क्या है, हमने क्या किया कि हमारे पास मान लो ये है इंटरवल 0 to 1, ठीक है ना, इसका एक हिस्सा है. अब मैं यहाँ कैंटर सेट तो दिखा नहीं सकता बिकॉज यू नो दैट्स टाइनी, लेकिन सपोज कोई सबसेट है, यहाँ पे एक टुकड़ा है, यहाँ पे एक टुकड़ा है,
कहीं पे कोई टुकड़ा है, इन टुकड़ों पे हमने एक कंटिन्यूअस फंक्शन डिफाइन की। चलो यहाँ पे एक तीसरा टुकड़ा है यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑलरेडी एक कंटिन्यूअस फंक्शन डिफाइंड है ऑन दीज पीसेस, इस तरह से, ठीक है ना। अब अगर वो डिफाइंड है तो मैं क्या करूँगा, वो तो कोई वैल्यू होगा ना रियल नंबर में, मैंने नीचे दिए मान लो कुछ नेगेटिव है कुछ पॉजिटिव है, वट एवर इट इज कंटिन्यूअस एनी टाइम कंटिन्यूअस। चलो मैं एक ऊपर लेता हूँ एक नीचे, जस्ट टू मेक इट मोर जनरल। तो यहाँ पे एक इन पीसेस पे है, अब मैं पूरे इंटरवल पे आराम से कंटिन्यूअस फंक्शन डिफाइन कर सकता हूँ। क्या मैं इसको यहाँ स्ट्रेट लाइन से जोड़ूंगा, इसको यहाँ स्ट्रेट लाइन से जोड़ूंगा, इसको यहाँ स्ट्रेट लाइन से जोड़ूंगा, इसको यहाँ स्ट्रेट लाइन से जोड़ूंगा। अब जो ये कंटिन्यूअस फंक्शन है इट इज ओवर द होल ऑफ इंटरवल, तो और फर्दर मोर जो इसका हाईएस्ट वैल्यू था ना अर्लियर फंक्शन का, यानी जो सबसे बड़ा मॉडुलस में इसका वैल्यू होगा वो चेंज नहीं होगा, मतलब तो जो नॉर्म था पहली फंक्शन और ये जो मैंने दूसरी वाली बनाई इनका नॉर्म सेम होगा। वही मैंने यहाँ पे वर्ड्स लिखा कि अगर सबसेट पे ऑलरेडी कंटिन्यूअस है तो मैं उसको टुकड़ों के साथ जोड़ दूंगा, आई विल गेट अ कंटिन्यूअस फंक्शन ऑन द होल ऑफ इंटरवल एफ कैप। और सच में ये जो मुझे नई एफ कैप मिली इसका जो मैक्सिमम वैल्यू इन मॉडुलस होगा इट विल बी द सेम एज जो जहां से हमने इसको कंस्ट्रक्ट किया था। तो उसका मतलब क्या हुआ, what does that mean, it means that that means we can define define an isometry from C delta into C01, right? So therefore, अब देखो ना, as you can see, we already have defined an isometry, क्या नाम था उसका, psi, from Cx now, then Cx जो है, is a subspace of C delta, which is embedded of C01, which implies that Cx is a subspace of C01, and since C01 is separable, जो कि मैंने तुम्हें अभी होम असाइनमेंट दी थी उसे कर भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, छोटा सा रिजल्ट है। एंड एवरी सबस्पेस ऑफ ए सेपरेबल मैट्रिक्स स्पेस इज सेपरेबल, therefore Cx is separable. ये भी मैंने तुम्हें एक होम असाइनमेंट दिया था, ये पता नहीं तुमने किसी ने ट्राई की, इससे थोड़ा मैं चेक करूंगा ना, किसी ने किया कि every subspace of a separable matrix space is separable? किसी ने नहीं? जरा सभी कैमरा तो ऑन करो, तुम पढ़ते ही नहीं हो, नहीं साले, किसी ने किया एवरी सबस्पेस ऑफ ए सेपरेबल मैट्रिक्स स्पेस इज सेपरेबल? एनीबडी ट्राई टू लुक इट अप? चलो किसी बुक से देखना है, नहीं कैमरा ऑन करो ना सभी, बस सभी करो ना, आज तो मैं अर्णव गोस्वामी की तरह तुम्हारा हिसाब लूंगा। सभी अपनी खिड़कियां खोल लो, वहां भी होती है ना ऐसे ही छोटे छोटे स्क्रीन, तो जरा कैमरा ऑन करो, सभी कैमरा ऑन करो, जो भी जाग रहा है और जो नहीं है वो मैं रिज्यूम कर लूंगा वो सो रहा है, उसने ऐसे ही फोन को ऑन किया है और चला गया है, इसलिए जो जाग रहे हैं और जो अपने फोन के पास है वो कैमरा ऑन करो, स्विच ऑन योर कैमरास, स्विच ऑन योर माइक,
रोल नंबर 8, रोल नंबर 3, रोल नंबर 9, 29, 12, 35, 23, यानी बाकी सोए हैं, ऐसे ही कैमरा ऑन रखा है। तो इतने ही जागे हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ओनली 7 पीपल, 8, सिर्फ 8 लोग जाग रहे हैं, यानी कैमरा मतलब ऐसे ही सच में वहां पे प्रेजेंट है, बाकियों ने वो ऑन करके छोड़ दिया है। One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Only 9 students present. उमर, तुम सिर्फ इन 7 स्टूडेंट्स जो तुम्हें दिख रहे हैं ना स्क्रीन पे, 1, 2, 3, आज सिर्फ इनको प्रेजेंट रखोगे, ठीक है ना? ये रोल नंबर 2 है। हाँ, मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ। हाँ, स्क्रीनशॉट एक ले लो। इट इज रोल नंबर 233, मैं भी नोट कर रहा हूँ। 18, 24, 11, 20, 34, 29, 13, 23, 14, बाकी एब्सेंट है। तुम सच में सो रहे थे? यार बुरा लगता है ना, तुम अगर कोई ऐसे क्या बोलते हैं, देखो ऐसा हो सकता है कि मैं ये रिकॉर्ड करके रख